नमस्कार। सिद्ध आयुर्वेद चैनल पर आपका स्वागत है और अनुभूत नुस्खों की इसी कड़ी में आज फिर एक और अनुभूत नुस्खा जोड़ने जा रहा हूं। मित्रों, प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में अनेक बार खांसी से पीड़ित होता है। इससे पहले भी मैंने खांसी के विषय में वीडियो प्रस्तुत किया था और बहुत से भाई बहनों ने उसका लाभ उठाया और उठा रहे हैं। आज मैं सूखी खांसी, जिद्दी खांसी, जिसके विषय में बहुत से भाई बहनों ने जिक्र किया है। गला सूखता है, श्वास लेने में कष्ट होता है, गले में दुखन होती है, बहुत अधिक खांसने के पश्चात मामूली सा कफ बाहर निकल पाता है। तो इस प्रकार से ये बहुत ही जिद्दी खांसी है और बहुत कष्टदायक होती है। इसमें हमारी श्वास नली में घुटन पैदा होती है और कई बार गले में इन्फेक्शन हो जाता है। यदि आप अपना गला चेक करेंगे, मुंह खोल करके जीभ बाहर निकाल के देखेंगे तो गला सुर्ख लाल महसूस होगा। तो इसके लिए आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण नुस्खा, यही कॉम्बिनेशन थेरापी के रूप में आपको दे रहा हूं। किसी भी सिरप की आपको आवश्यकता नहीं होगी। इसमें आपको लेना है अभ्रक भस्म 10 ग्राम, शरंग भस्म 10 ग्राम, हरी इलायची 10 ग्राम और प्रवाल पिष्टी 10 ग्राम और गिलोय सत्व लेना है 20 ग्राम और वंश लोचन लेना है 20 ग्राम। तो इस प्रकार से आप देखिए, ये 6 इंग्रेडिएंट हो गए। इसमें से कुछ आपको अभ्रक भस्म, शरंग भस्म और प्रवाल पिष्टी और गिलोय सत्व ये आपको मिल जाएगा मेडिकल स्टोर से, और वंशलोचन और हरी इलायची ये आपको पंसारी के यहां से मिल जाएगी। तो इस प्रकार से आप इनको प्राप्त करके कूट पीस करके एक रस कर लीजिए और एक शीशी में सुरक्षित रख लीजिए। और इसमें से लगभग आधा ग्राम की मात्रा शहद में मिक्स करें। 2 चम्मच शहद ले लें, उसमें मिक्स करें और धीरे धीरे चाटते रहें और दिन में 4 बार इसको चाटना है। यदि बच्चे को इस प्रकार की खांसी है तो आप इसकी मात्रा आयु अनुसार 1/4 या आधा करके इसी प्रकार से दे सकते हैं। कोई भी हो, स्त्री हो, पुरुष हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, सबको लाभ आएगा और एक समान लाभ आएगा। तो इस प्रकार से आप बनाएं और इसका उपयोग करें। कैसी भी खांसी, जिद्दी खांसी हो, सूखी खांसी हो और गले में इन्फेक्शन है तो आपका ठीक हो जाएगा। आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी और इससे छुटकारा शीघ्र अतिशीघ्र आपको मिल जाएगा। अधिक से अधिक 3 या 4 दिन प्रयोग करने की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से आप इनका लाभ उठाएं। चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं और वीडियो को भाई बहनों लाइक भी किया करें और आपस में शेयर भी किया करें। और जो बच्चे अभी आयुर्वेद की शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं उनके लिए ये नुस्खे अत्यंत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि बहुत ही परिश्रम के पश्चात इनको अनुभव करके प्रस्तुत किया जा रहा है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।